तो गाइस आज हम बहुत ही आसान ट्रिक बताने वाले हैं दोस्तों। ये हमारा ओएलपी है। ओएलपी इसके बाद रिले होते हैं। ओएलपी में फेज डायरेक्ट आता है। रिले में 3 पॉइंट होते हैं। रिले में लेफ्ट और राइट होते हैं। लेफ्ट और राइट में एक एक पॉइंट में हमारा कंडेंसर के पॉइंट लगा देना है, बाकी बचा हुए पॉइंट में न्यूट्रल लगा देना है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, बहुत ही आसान तरीका बताने वाला हूं, तभी वीडियो समझ में आता है। दोस्तों वीडियो को स्किप नहीं करना है। ये हमारी वायरिंग कंप्लीट होती है। हमारे कंडेंसर के 2 तार दोनों सिरे में लग गए हैं। इसके बाद फेज हमारा ओएलपी में डायरेक्ट लग जाएगा, न्यूट्रल हमारा किसी एक पॉइंट पे लग जाता है। देखिए दोस्तों हमारा वीडियो कंप्लीट होता है। थैंक यू सो मच वॉचिंग फॉर वीडियो।